एक गरीब किसान के पास मुर्गी और एक कबूतर रहते थे। किसान के घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं था, इसलिए कबूतर हर रोज किसान के लिए खाने लाते थे और इधर किसान के साथ मुर्गी रहता था। एक दिन मुर्गी घर से गुम हो जाती है। किसान और कबूतर परेशान हो जाते हैं और मुर्गी को ढूंढने लगते हैं। तभी अचानक किसान जमीन पर गिर जाता है और किसान मर जाते हैं। कबूतर किसान को मरता देख बहुत रोने लगती है। तभी कबूतर को मुर्गी मिल जाती है और कबूतर मुर्गी को सारी बात बताती है और फिर दोनों रोने लगती हैं क्योंकि तुमने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।